अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो इस रेड बटन को दबाइए और शैलेश क्रिएटर चैनल को सब्सक्राइब करिए और जो घंटा बटन आप देख रहे हैं इसे दबाना मत भूलिए। इसको दबाने से आपको मेरा नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा और मेरा वीडियो सबसे पहले आप देखिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल शैलेश द एडिटर में। मेरा नाम शैलेश कुमार है। दोस्तों हमारे आज दोनों दोस्त हमारे साथ मौजूद हैं। इनका नाम सन्नी कुमार है और हमारे फ्रेंड मुन्नू जी हैं, ये हमारे साथ आज मौजूद हैं। दोस्तों आज का ईटिंग चैलेंज में दोस्तों महा मुकाबला होने वाले हैं। पूरे 150 केले हैं दोस्तों हमारे पास और हम तीनों आज खाने वाले हैं मिलकर। दोस्तों क्या सन्नी जी, शैलेश, मोनू जी रेडी। और इस कंपटीशन में 150 केले हैं और हम इस कंपटीशन में 50-50 तीनों दोस्तों को खाना है और जो इस कंपटीशन में मुकाबला जीतेंगे उनका पनिशमेंट आप लोग को बाद में बता दिया जाएगा और शैलेश जी बताएंगे आपको। हाँ दोस्तों, और बताना चाहूँगा कि दोस्तों हमारे लिए एक ही पनिशमेंट है दोस्तों, इन दोनों के लिए अलग पनिशमेंट है। हमारे लिए दोस्तों मैं पिछला वीडियो में बोला कि मैं डॉग का एक्टिंग करूँगा, लेकिन हम इस कंपटीशन में जीत गया तो इसीलिए दोस्तों अगर आज हम इस कंपटीशन में अगर हार गया तो दोस्तों मैं डॉग की एक्टिंग करके आपको दिखाऊँगा और अगर ये दोनों हार गए तो अपना लास्ट में मैं आपको उनका पनिशमेंट बता दूंगा। दोस्तों ईटिंग चैलेंज को दोस्तों हम स्टार्ट करने वाला हूँ। 1 2 3। दोस्तों अब नहीं होगा भाई, मेरा इतना केला भी बचा हुआ है।
आप देख ही चुके हैं कि सन्नी जी कितना तेज खाते हैं। हमारे सेकेंड में मुन्नू जी हैं। हम दोस्तों थर्ड में आए हैं और हमारे सारे केला बचा हुआ, लेकिन अब अंदर नहीं जाएंगे दोस्तों। अब अंदर मैं ज़्यादा ठूसूंगा तो बाहर फेंक देगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज का जो पनिशमेंट मैं आप सभी को बता ही दिया हूँ कि आज मैं हार गया हूँ। पब्लिक प्लेस में इनको कुत्ता बनना पड़ेगा। पब्लिक प्लेस में दोस्तों आज हम इस दोनों ने हमें आज कुत्ता ही बना दिया दोस्तों। अब चलते हैं दोस्तों पब्लिक प्लेस पर कुत्ता बनने के लिए और एक्टिंग करूंगा दोस्तों आज कुत्ता के। आप सभी को अच्छा लगेगा तो जरूर लाइक करिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बटन को दबाना मत और कमेंट करना ना भूलें भैया। चलिए दोस्तों अब चलते हैं पब्लिक प्लेस पर। ऑल द बेस्ट। भूलिए।